हेलो एवरीवन, सब कैसे हैं भाई। आज मैं ब्रेकफास्ट फॉर एवरी डे में एक बहुत डिफरेंट किस्म का ऑमलेट बनाने वाली हूँ। ज़रा इसे गौर से देखते रहिए। एग ऑमलेट नंबर 2। रेसिपी कार्ड ऑमलेट बनाने के लिए यहाँ मौजूद है, उसे अच्छी तरह फॉलो करते चले जाएं। इसमें एक ट्रिक है कि गार्लिक या लहसुन जो है वो एग की स्मेल ख़त्म कर देता है। तो इसी बेस पर मैंने ये वीडियो बनाई है। और से देखिए कि एग की स्मेल गार्लिक से ख़त्म होती है या नहीं। तो आज मैं ग्रेट करके गार्लिक इस्तेमाल कर रही हूँ ऑमलेट में। मैंने गार्लिक ग्रेट कर लिया और इसमें चीज़ इस्तेमाल कर रही हूँ। तो अराउंड 2 चमचे खाने के चीज़ है और चॉप ग्रीन अनियन बारीक बारीक बिल्कुल वेरी थिन स्लाइस इसको चॉप कर लिया। और चॉप भी बिल्कुल ऐसे कीजिए कि उसका वाइट पार्ट ग्रीन पार्ट सब ले लें। और इसी तरह ग्रीन चिली वो पहले उसके स्लाइस किए, बारीक बारीक स्लाइस किए उसके। फिर उसके बाद उसको एक दूसरे एंगल से रख के और बहुत थिन और बारीक काट लिया। जब ये बारीक बारीक कट जाएगी तो ऑमलेट में बहुत अच्छी लगेगी। अभी ये बड़े स्लाइस हैं इसके, ज़रा देखते जाइए। इसको दूसरे एंगल से रखें और फिर बारीक चॉप कर लें तो बड़ा अच्छा हो जाएगा। ग्रीन अनियन, ग्रीन चिली, इसमें कोरिएंडर नहीं डाला मैंने, हरा धनिया नहीं डाला है, थोड़ा सा इसको डिफरेंट टेस्ट बनाया है। 2 अंडों का ऑमलेट है और उसमें ग्रेट किया हुआ गार्लिक, ग्रीन अनियन, ग्रीन चिली, इन सब को बोल में डाल लें। बोल में डालने के बाद अच्छी तरह से सबको मिक्स कर लें। देखें इसका मज़ा बिल्कुल डिफरेंट होगा। अब इसमें 2 अंडे शामिल किए। दोनों अंडे शामिल करने के बाद इसे अच्छी तरह से, जिस तरह ऑमलेट बनाते हैं तो उसको फेंटते हैं अंडे को, बिल्कुल इसी तरह दोनों अंडे शामिल किए इसमें और उसको फोक से या किसी विस्क से उसको फेंटते जाएं। चीज़ भी इसी के अंदर डाल लें, इसी के अंदर शामिल कर लें और एक मिक्सचर जैसा बन जाएगा। फिर उसके बाद ऑमलेट जैसे रेगुलर ऑमलेट बनाते हैं, थोड़ा सा उसमें थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा नमक ऐड कर लें अपने पसंद के मुताबिक। फिर उसके बाद उसको थोड़ा सा विस्क करें और फ्राई पैन में बटर में इसको ऑमलेट बनाएं। ज़रा डिफरेंट फ्लेवर आएगा। ऑयल तो इस्तेमाल करते ही हैं मगर बटर में इसकी बटर पहले डालें, इसको फ्राई पैन में थोड़ा सा फैला लें ताकि उसमें जो मिल्की फ्लेवर होता है वो थोड़ा सा बर्न हो जाता है। और फिर उसके बाद उसमें ऑमलेट डालें। जब ऑमलेट डालेंगे तो उसको थोड़ा सा विस्क करके डालें ताकि नीचे सॉल्ट वगैरह न रह जाए। उसकी तरह ऑमलेट को फ्राई पैन में पूरी तरह से फैला लें। देखें क्या ज़बरदस्त लुक है और बहुत अच्छा फ्लेवर है। इसको ट्राई करके देखें और इस ट्रिक को, गार्लिक वाली ट्रिक को भी इस्तेमाल करें। देखें कैसा फ्लेवर है, मुझे बताएं। ये मेरा ब्रेकफास्ट है, बेगल विद ऑमलेट। रेसिपी कार्ड बिल्कुल ना भूलें, इसको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाएं और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। कीप वॉचिंग मोर वीडियोज़। थैंक यू।